हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 27 अगस्त 2022। तो नोटिफिकेशन देखेंगे हम। ये देख लीजिए, एचपी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट कंडक्ट ऑन 20/7/2022। जो 20/7/2022 को हुआ था ना टाइपिंग टेस्ट फॉर द रिक्रूटमेंट ऑफ 20 पोस्ट। तो 20 पोस्टें थी ये। जनरल अनरिजर्व्ड की इसमें 16 थी, SC अनरिजर्व्ड की 3 थी और ST अनरिजर्व्ड की 1 थी। क्लर्क LDR जिसका पोस्ट कोड है 957। तो यहाँ पे देख लीजिए, ऑन द बेसिस ऑफ द मेरिट ऑफ रिटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट हेल्ड ऑन, जो हुआ था मतलब आपका 23/3/2022 को। और टोटल इसमें 80 कैंडिडेट को बुलाया था इन्होंने मतलब टाइपिंग टेस्ट के लिए, विच वॉज कंडक्ट ऑन 20/7/2022। आउट ऑफ 80 कैंडिडेट 76 कैंडिडेट अपीयर। तो 76 कैंडिडेट ने दिया मतलब है इन टाइपिंग स्किल टेस्ट। और उसके बाद 4 कैंडिडेट रिमेन एबसेंट, 4 इसमें एबसेंट थे। आउट ऑफ 76 कैंडिडेट 12 कैंडिडेट क्वालिफाई द टाइपिंग स्किल टेस्ट। तो 12 कैंडिडेट को उन्होंने क्वालिफाई किया है। तो यहाँ पे देख लीजिए हिंदी और इंग्लिश में। तो फर्दर 12 कैंडिडेट ऑल द कैंडिडेट इन रेशो, तो इन्होंने मतलब उनके रोल नंबर दिए फ्रेंड्स 12 कैंडिडेट के मतलब। ये देख लीजिए, आप अपने रोल नंबर चेक कर लीजिए। PDF डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। ये थोड़ा मैं जूम करता हूँ उसको। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा 2 मिनट सेट नहीं आ रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो 12 कैंडिडेट के नाम दिए गए, रोल नंबर दिए गए। तो अपने रोल नंबर चेक कर ले फ्रेंड्स। और जब आपका 15 मार्क का मतलब इवेल्यूशन होएगा ना, ये होएगा आपका 27 सितंबर 2022 को। तो याद रखिए फ्रेंड्स, LDR जिसका पोस्ट कोड है 957, इसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होएगी ये होएगी 27 सितंबर 2022 को हमीरपुर बोर्ड के ऑफिस में 10 बजे सवेरे। तो अपने साथ आपके जितने भी एसेंशियल डॉक्यूमेंट है वो लेके जाए, जैसे कि आधार कार्ड हो गया। और जो आपने मतलब जब आपने फॉर्म भरा था ना, उसका डाउनलोड करके वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म। और अपने जितने भी डॉक्यूमेंट है ग्रेजुएशन के जो भी है, +2 के, उसको सेल्फ अटेस्टेड करके और हिमाचली सर्टिफिकेट वो सब कुछ लेके जाए। तो इस दिन होएगा मतलब आपका 15 मार्क्स का वैल्यूशन 27 सितंबर 2022 को। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार आए ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाए। बस यही आपसे होप है। सो बस ये था नोटिफिकेशन। सो थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।